Very good evening, everyone. It again gives me immense pleasure to welcome you all for a very interesting episode of Diabetes Bites. Commonly, whenever we write insulin to our patients, I think sometimes we do not spend much of the time educating them on the techniques, the problems faced with insulin therapy, and probably our technician team or the dietitians or the counselors sometimes also do explain them how to take. But I think as a physician, as a treating doctor, we all have seen that we face a lot of issues. And sometimes we get patients who come back to us with different kinds of problems. So I think in the show, we will share our experiences. So to talk on this more on the importance of the, it's not just the starting of the therapy, it is the site, it is how to take the insulin. To talk more on that today, I have my very good friend and colleague, Dr. Rakesh Parekh from Jaipur. He's a senior consultant diabetologist. He is a fellow of American Clinical Endocrinology. He's a treasurer of RSSDI Rajasthan chapter. So to start with, Dr. Rakesh, if you can just highlight some important points and what has been your experiences in that. And then along with us, we have my very good friend, Dr. Purvi Chavla. She's also joined us. So over to you, Dr. Parekh. Yeah. Thank you, Dr. Faraz, for choosing this important topic for the Diabetes Bites. And before starting, I must compliment Dr. Purvi and thank her for doing this Diabetes Bites so religiously. Like, it's really impossible for anybody else to be in her shoes. So thanks, Purvi, for doing it regularly. Now coming back to the topic. So before we... Welcome, Dr. Rakesh, and thank you, Dr. Faraz, for holding the fort. And I think it's our RSSDI KOLs that need to be thanked, because they undoubtedly have supported this program and this initiative for patient education so well. And that's the only reason why we are able to go ahead with this week after week. So thank you, Dr. Rakesh, for doing this. Sure, thanks. So before we go into the main topic about insulin injection techniques, I think it's very important that we first start with some myths surrounding insulin. Like, a lot of patients ke andar bahut si bhrantiya hoti hai इंसुलिन के बारे में, उन्हें क्लियर करना जरूरी है, क्योंकि बहुत सी बार डॉक्टर फराज या मैं या पूर्वी, हम एडवाइस तो करते हैं इंसुलिन, लेकिन पेशेंट लेते नहीं है, बिकॉज दे हैव सो मेनी थिंग्स इन देयर माइंड. सो लेट मी जस्ट क्लेरिफाई दी मोस्ट कॉमन वंस फर्स्ट. पेशेंट्स फील दैट दिस इज अ केमिकल दैट कैन हार्म अस. सो लेट मी बी क्लियर दैट इंसुलिन इज नॉट सम केमिकल और सम ड्रग, इट्स एक्चुअली अ हार्मोन व्हिच इज प्रोड्यूस्ड इन द ह्यूमन बॉडी. Only in people with diabetes, it is produced in lesser amount, and that is why it has to be supplemented. So it is not something which is harmful. Second thing, a lot of people ask that iski aadat pad jayegi. It might be something which will make me habitual to it. So again, I tell them that insulin we give to people for temporary period, for some reasons, like somebody who is going for surgery, we give it for a few days and then we stop it. A patient who is pregnant, we give it for a few months and then we stop it, and nobody becomes habitual to it. The thing is that in case there is no insulin remaining in your body, then you will anyways require it, whether you start it today or at a later stage after there is some damage that has happened. So that myth must be clear that insulin is neither a chemical nor does it make you habitual to it. And the third most common thing is that people feel ये हमारी किडनी खराब कर देगा, ये हमारी आंखें खराब कर देगा. सो ऑन द कॉन्ट्ररी, दिस इज द ओनली थिंग दैट इज गोइंग टू प्रोटेक्ट योर किडनीज एंड प्रोटेक्ट योर आईज फ्रॉम द अनकंट्रोल्ड शुगर्स. सो अगर किसी भी डायबिटोलॉजिस्ट ने आपको एडवाइस किया है इंसुलिन लेने के लिए, तो आपको डेफिनेटली इंसुलिन शुरू करना चाहिए, और उसके बारे में जो डर है उसको निकाल दीजिए. आप एक बार जब इंसुलिन लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इट इज एक्चुअली वेरी इजी. So I make it a point to make the patient take their first shot in front of me only. And once they take it, unko lagta hai, doctor sahab, hame to lagta tha bahut bada injection hai, bahut complex cheez hogi, aur wo itna aasan hai. So you must give it a try. That's what I wanted to start with. Now, before going ahead about the insulin injection techniques, there are a few more important things which are useful for the nursing staff, the resident doctors, and people with diabetes. Insulin is not a single product. There are so many different preparations of insulin.
don't mix these things. Sometimes it happens that we prescribe insulin, particular insulin, to a patient in the ward or in the OPD. And कई बार होता है कि कई लोग आते हैं जो आधे डॉक्टर होते हैं. कई बार होता है ना कि साहब ये मेडिकल स्टूडेंट है हमारा, ये हमारे नर्सिंग स्टाफ है और ये सब जानते हैं, एंड उनको इतना ही पता है कि इंसुलिन है, तो वो सोचते हैं कि डॉक्टर ने ये लिखा है मैं वो दे देता हूँ. ये गलती कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इंसुलिन एक ऐसी चीज़ है जो लाइफ सेविंग भी है, बट इट कैन बी किलर ऑल्सो इफ यू डू नॉट टेक द राइट इंसुलिन इन द राइट अमाउंट विद द राइट टेक्निक. वो छोटी सी गलती पेशेंट को सीवियर हाइपोग्लाइसिमिया में ला सकती है, जो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है. इसलिए इंसुलिन में ये गलती कभी नहीं करना चाहिए. इंसुलिन कई तरह के हैं, रेगुलर इंसुलिन, एनपीएच इंसुलिन, प्रीमिक्स इंसुलिन, लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, अल्ट्रा लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, रैपिड एक्टिंग इंसुलिन एनालॉग्स, एनालॉग्स के प्रीमिक्स फॉर्मुलेशंस, को फॉर्मुलेशंस, ये सभी चीज़ें अलग अलग है. इन सभी का एक्शन अलग अलग है, तो इसलिए किसी भी एक को दूसरे इंसुलिन से रिप्लेस नहीं करना चाहिए. तीसरी बात, ये एक बहुत कॉमन चीज़ है डॉक्टर फराज, जो आपने भी शायद अनुभव किया होगा, और ऑफन ऐसा होता है कि पेशेंट्स आपके पास आते हैं विथ अ शुगर चार्ट कि डॉक्टर साहब मेरी शुगर तो कंट्रोल हो ही नहीं रही है, मैं इंसुलिन जैसा आपने कहा वैसा लगा रहा हूँ लेकिन शुगर हाई आ रही है. कई बार ये होता है कि पेशेंट्स डरते हैं आपको कहने में कि डॉक्टर साहब मैंने इंसुलिन लगाया नहीं इसलिए शुगर हाई आई है, वो सोचते डॉक्टर साहब डांटेंगे. लेकिन ये एक गलती बहुत नुकसान कर सकती है. इसका कारण है कि इंसुलिन का डोजेस कैलकुलेशन एक मैथमेटिक्स है. आपका इनपुट यदि सही नहीं रहा तो डॉक्टर का आउटपुट गलत होगा. मान लीजिए कि मैंने आपको कहा था एक पर्टिकुलर इंसुलिन का डोज रात में लगाने के लिए, आप किसी कारण लगा नहीं पाए, आपकी शुगर फास्टिंग ज़्यादा आई 200-250 आई, और यदि आप मुझे कहेंगे डॉक्टर साहब इंसुलिन लगाया है फिर भी ज़्यादा आ रही है, तो द ओनली ऑप्शन दैट आई हैव इज कि मैं डोज बढ़ा दूंगा. लेकिन उस केस में यदि आपकी शुगर इंसुलिन ना लगाने के कारण बढ़ी थी और मैंने डोज बढ़ा दिया, तो वो सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया कर सकता है, शुगर बहुत डाउन हो सकती है. इसलिए आप अपने डॉक्टर से कभी भी एटलीस्ट इंसुलिन के बारे में कुछ भी ना छुपाए. जब भी आप डॉक्टर को मिलने जाए उन्हें साफ साफ बताइए कि डॉक्टर साहब मैंने ये इंसुलिन इस दिन लिया था या नहीं लिया था, डोज कम लिया था, ज़्यादा लिया था, या कोई इंसुलिन चेंज किया था, क्योंकि जो आप इनपुट्स देंगे उसी के आधार पर उनका एडवाइस आपके लिए तैयार होता है. यही गलती वार्ड्स में होती है. कई बार नर्सिंग स्टाफ इंसुलिन लगाना भूल जाते हैं लेकिन वो डरते हैं अपनी गलती मानने के लिए, और डॉक्टर सोचता है कि शायद इस डोज पे कंट्रोल आना चाहिए था लेकिन नहीं आई है, यदि डोज बढ़ा दिया जाता है तो शुगर डाउन हो जाती है. तो ये कुछ गलती है. आई थॉट दैट आई शुड क्लेरिफाई दीज थिंग्स बिफोर वी प्रोसीड फर्दर. सो डॉक्टर फराज, शुड वी मूव अहेड नाउ? Yeah, so thank you, Dr. Rakesh. I think you brought out very important points. अक्सर हम ये सुनते हैं, I would agree with you, any part of India, जहाँ हमने word insulin use किया, that is the end of the trip, day, I would say. Patient का रोना, attenders का रोना, हर जन का, it is like कि हमने कुछ बड़ा bomb गिरा दिया हो या कुछ बात बोल दी हो. तो thank you for getting a very important point. And just to add on, what you said that this is not the end of the world and this is not ki kab band karna hai, I would like to just add on ki insulin is very important in type 1 diabetic children. To jab bachon ko sugar hoti hai tab unko, so we have children, jab hum kabhi kabhi patients aate hain ya dekhte hain type 1 diabetes ke, jo साल भर के बच्चे होते हैं, दो साल के होते हैं, वो टाइप 1 डायबिटीज इंसुलिन डिपेंडेंट होता है जिससे इंसुलिन लाइफ लॉन्ग लेना पड़ता है. तो इटसेल्फ सेज दैट देयर इज एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम विद इंसुलिन थेरेपी. इंसुलिन इज सो सेफ दैट अ टाइप 1 डायबिटिक चिल्ड्रन टेक्स इट फ्रॉम द ईयर ऑफ एज 1 टू 60 इयर्स 70 इयर्स लाइफ लॉन्ग. So I think you've got the right point that insulin is not the villain. I would say it is the unsung hero. Yeah. 100 साल हो गए insulin को आज आकर, still आज हम अगर ये discussion करते हैं कि insulin एक villain है तो फिर बड़ा मुश्किल है. Continuation में Dr. Rakesh, few points I would like to ask you. आप हमें ये बताएंगे कि जब हम insulin चालू करते हैं तो अक्सर वी हैव सीन पेशेंट्स गेटिंग कंफ्यूज्ड, वो एक वॉयल और एक इंजेक्शन यूज करते हैं, तो जो कलर डिफरेंशिएशन कोडिंग होता है, इफ यू कैन जस्ट टेल अस समथिंग मोर ऑन दैट एंड देन वी विल गो टू द टेक्निक्स. राइट, सो एज यू राइटली सेड, अगेन बिफोर इवन गोइंग टू दैट स्टेज वेयर वी आइडेंटिफाई कि इंसुलिन कौन से अलग होते हैं, एक चीज और ध्यान रखिए, जब भी आप इंसुलिन शुरू कर रहे हैं या यूज कर रहे हैं, ये जरूर इंश्योर करिए कि वो इंसुलिन का वायल या कार्ट्रिज वायबल है.
कई बार वार्ड्स में ऐसा हो सकता है कि आप इंसुलिन यूज कर रहे हैं लेकिन वो इंसुलिन एक्सपायर्ड हो, अगर एक्सपायर डेट पास होगी तो इंसुलिन काम नहीं करेगा। इसके अलावा कोई भी इंसुलिन वायल या कार्ट्रेज जिसको आपने यूज करना शुरू कर दिया है वो एक महीने के अंदर खत्म करना होता है। आपने आज इसको खोल दिया, कुछ दिन यूज लिया, बाद में आप 6 महीने इंसुलिन बंद रखा है और देन अगली बार डॉक्टर ने दोबारा कहा है फिर आप लगाना चाहते हैं तो इसे यूज नहीं कर सकते, ये आपको ध्यान रखना है। थर्ड थिंग, दिस हैज टू बी स्टोर्ड प्रॉपरली, इंसुलिन का टेम्परेचर रेंज में ही इसे स्टोर करना है। यदि किसी कारण से आपका इंसुलिन ज्यादा टेम्परेचर को एक्सपोज हो गया है या धूप को एक्सपोज हो गया है तो वो इंसुलिन काम नहीं करेगा, उसको आपको यूज नहीं करना है। सो बिफोर स्टार्टिंग इंसुलिन और बिफोर इंजेक्टिंग इंसुलिन यू शुड इंश्योर कि ये इंसुलिन वायबल है, एक्सपायरी डेट पास नहीं हुई है, एक महीने ज्यादा ऊपर नहीं रहा है और ये प्रॉपर कोल्ड चेन मेंटेन करके ही हमने इसको यूज किया है। जब आप इसको फ्रीज इसको स्टोर करने का तरीका जैसे आप सब जानते हैं कि फ्रीज में आप इसको रख सकते हैं लेकिन नॉट इन द फ्रीजर, जो नीचे वाला एरिया है जहाँ सब्जियां रखते हैं वहां इसको रखना होता है। यदि कहीं पर फ्रीजर की रेफ्रिजरेटर की अवेलेबिलिटी नहीं है तो उस केस में आप इसे किसी ठंडी जगह पर रख सकते हैं, जैसे पानी का जो मटका होता है उसके पास में रख सकते हैं इसको। किसी भी तरह से इसको धूप से दूर रखना है और टेम्परेचर कहीं पर भी 25 डिग्री या 30 डिग्री से ऊपर ना हो, ऐसी जगह इसको आप रख सकते हैं। यदि आपको कहीं ट्रैवल करना है, कई बार सवाल आता है कि ट्रैवल करना है तो इसे हम कैसे स्टोर करेंगे, तो उस केस में इस तरह के ये आते हैं कोल्ड पैक्स आते हैं जिनको आप अपने फ्रीजर में रख करके ठंडा कर देते हैं, ये बर्फ बन जाते हैं एंड देन आप इसको इंसुलिन साथ में कैरी करिए और ये इसका टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना जरूरी है। अब जो डॉक्टर फराज ने सवाल पूछा था बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये गलती अक्सर वार्ड्स में होती है, मैं हॉस्पिटल में जाता हूँ और कई बार देखता हूँ गलती करते हैं लोग। इंसुलिन एक तो इस तरह के वायल्स में आता है और दूसरा कार्ट्रेजेस में आता है, इस तरह के कार्ट्रेज होते हैं जो हम पेन के साथ यूज करते हैं। इनमें दोनों में एक डिफरेंस है बहुत बड़ा, जो कार्ट्रेज में इंसुलिन आता है ये 100 यूनिट्स पर ml होता है, यानी इसमें 1 ml में 100 यूनिट्स होते हैं। जो वायल में आता है उसमें अधिकतर जो हम इंडिया में यूज करते हैं मोस्ट पॉपुलर जो है उसमें 40 यूनिट्स होते हैं, जबकि 100 वाला भी आता है और ये इस तरह से आपके वायल पर लिखा रहता है, जैसे यहाँ 40 लिखा हुआ है यानी ये 40 यूनिट्स पर ml वाला इंसुलिन है। दूसरा सिमिलर वायल आता है उसमें 100U लिखा रहता है। इन दोनों की सिरिंज अलग होती है, सिरिंज दिखती है जैसी है लेकिन इनको यदि आप मिक्स करते हैं तो उससे बहुत बड़ी समस्या आ सकती है। ये दो अलग अलग सिरिंजेस है, एक सिरिंज ये जो है इसमें आप देखेंगे कि यहाँ 100 तक मार्किंग की हुई है लेकिन इसका वॉल्यूम 1 ml ही है, और दूसरी सिरिंज है इसका भी वॉल्यूम 1 ml ही है लेकिन इसमें 40 तक मार्क किया हुआ है। ये सिरिंज ही इसके साथ यूज की जा सकती है। यदि आपने इस वायल के साथ में ये सिरिंज यूज कर ली तो आप 10 यूनिट तक डोज लेंगे लेकिन असल में डोज 25 यूनिट चला जाएगा, तो ये बहुत नुकसान कर सकता है किसी पेशेंट को, जैसे 10 यूनिट देना है या 12 यूनिट देना है, यदि आप 25 या 30 यूनिट देंगे तो डेफिनेटली पेशेंट को हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है। इसलिए ये गलती जो मैं बार बार दोहरा दे रहा हूँ कि मैं अभी भी देखता हूँ, डिस्पाइट टेलिंग इट रिपीटेडली इन द वार्ड्स द नर्सिंग स्टाफ्स मेक दिस मिस्टेक, डॉक्टर साहब ये सिरिंज थी नहीं हमने ये ले लिया, ये नहीं थी हमने ये ले लिया, एंड दैट मिस्टेक कैन बी वेरी डेंजरस। सो ये कभी मिक्स नहीं करना है, 40U की वायल के साथ में केवल 40U की सिरिंज ही यूज करनी है जो पिंक कलर की होती है। 100U का वायल है या कार्ट्रेज है, ये हमेशा 100U का ही होता है, तो इसमें केवल यही सिरिंज यूज करनी है, इसमें ये सिरिंज यूज नहीं करनी, सॉरी मैंने उल्टा कहा था, इसके साथ में यदि आप ये यूज करेंगे तो 2.5 गुना डोज चला जाएगा इसके साथ में यूज करेंगे, तो ये मिस्टेक आपको कभी नहीं करनी है। बेटर है कि यदि आप कार्ट्रेज यूज कर रहे हैं तो उसके लिए आप पेन यूज करिए। तो इंसुलिन के पेन कई तरह के आते हैं, जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा ये एक डिस्पोजेबल पेन है, यानी इस पेन के अंदर में इंसुलिन पहले से भरा हुआ होता है और ये 300 यूनिट इंसुलिन यूज करने के बाद में आपको इसको डिस्कार्ड करना होता है, इट कैनॉट बी रिफिल्ड। लेकिन यदि आपको सेम इंसुलिन लंबे समय यूज करना है तो डॉक्टर आपको अक्सर परमानेंट पेन एडवाइस करते हैं, जैसे कि ये एक पेन है, ये परमानेंट पेन है, इसमें आप कार्ट्रेज को यहाँ पे रिफिल कर सकते हैं, तो जब आपका कार्ट्रेज खत्म हो जाए तो आप उस कार्ट्रेज को चेंज कर सकते हैं। ये पेन कई तरह के आते हैं, अलग अलग कंपनी के हैं, ये एक कंपनी का है, ये दूसरी कंपनी का है, ये तीसरी कंपनी का है, तो ऐसे कई तरह के पेन आते हैं। इनमें से केवल एक पेन है जो थोड़ा अलग है, ये एक नए इंसुलिन के लिए काम में आता है, इसमें जो कार्ट्रेज लगता है वो कार्ट्रेज पूरा ही निकल जाता है, तो ये थोड़ा अलग है, बाकी अदरवाइज मुश्किल नहीं है इनको यूज करना।
लेकिन ये ध्यान रखना है कि जो कार्ट्रेज आप यूज कर रहे हैं उसी कंपनी का पेन उसमें यूज करें, उसको मिक्स ना करें, वरना प्रॉब्लम्स आती है। एक और चीज जो आपको ध्यान रखनी है, यदि आपके पास में दो अलग अलग तरह के इंसुलिन आप यूज कर रहे हैं, एक दिन में तीन बार लग रहा है और एक रात को लग रहा है, मेनी टाइम्स पेशेंट्स आर ऑन मल्टीपल डोज ऑफ इंसुलिन एंड इफ बोथ द इंसुलिन आर ऑफ द सेम कंपनी, लाइक यू आर हैविंग अ रेगुलर इंसुलिन इन दिस पेन एंड अ लॉन्ग एक्टिंग वन इन दिस पेन, इन दैट केस यू शुड हैव सम कोडिंग हियर, कुछ एक कलर लगा लीजिए इस पर ताकि आपको पता रहे कि ये तीन बार लगाने वाला है और ये एक बार लगाने वाला है। क्योंकि यदि आपने गलती से लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन दिन में तीन बार लगा लिया तो वो भी बहुत सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया कर सकता है। तो आई थिंक दीज आर दी बेसिक थिंग्स विथ रिगार्ड्स टू द डिफरेंट यू नो डिफरेंट वेज द इंसुलिन आर इंसुलिन इज मार्केटेड, द डिफरेंट फॉर्मुलेशन दैट वी हैव 40U, 100U और पेन वायल कार्ट्रेज, इन सब में मिक्सिंग नहीं होना चाहिए। Urvi, you want to add something? Now you are here. Great. No, I just want to ask you, so this was a very, very interesting, you know, aspect that you touched upon and very important, क्योंकि पहले ये भी होता था कि जिनके बच्चे बाहर रहते हैं या relatives बाहर रहते हैं वो हमेशा they would try to ठीक है घर में किसी को डायबिटीज है तो वो नीडल्स और सिरिंजेस उधर बाहर से भेजते थे और फिर वो अनमैच्ड होते थे यहाँ के इंसुलिन वायल से, तो डोज में गड़बड़ हो जाती थी। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट डॉक्टर राकेश ने कहा है कि यू हैव टू मैच द सिरिंज विद द करेक्ट वायल एंड देन टेक द डोज, बिकॉज नहीं तो बहुत गड़बड़ हो सकती है और डेंजरसली हाई या लो इंसुलिन मतलब गलत डोज जा सकता है पेशेंट को। दूसरा मुझे ये आपसे पूछना था कि अभी काफ़ी नए इंसुलिन आए हैं मार्केट में, नॉट अभी लेकिन काफ़ी समय से हैं, तो उनका क्या एडवांटेज है? हमेशा यही समझना चाहिए कि वायल में जो मिलती है पुरानी वाली इंसुलिन वही अच्छी है कि नए इंसुलिन अच्छे हैं, और वायल और पेन में कितना फर्क पड़ता है? तो इफ यू कैन थ्रो सम लाइट ऑन दैट इट विल बी हेल्पफुल। राइट, सो बेसिकली वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यही सेम इंसुलिन्स जो पुराने इंसुलिन्स है जिनको हम कन्वेंशनल इंसुलिन्स कहते हैं, रेगुलर एनपीएच प्रीमिक्स इंसुलिन्स, ये वायल में और पेन में दोनों में अवेलेबल है। पेन में लेने का फायदा यह है कि वायल में बहुत सारी गलतियां, जैसे मैंने बताया सिरिंज की मिस्टेक हो जाती है, वायल को यूज करने से पहले साफ करना होता है, इन पर हम आएंगे बाद में, ये गलतियों से आप बच जाते हैं। सेकंडली जो वायल के साथ सिरिंज होती है वो सिरिंज की नीडल थोड़ी बड़ी होती है, दिस इज समथिंग अराउंड 6 mm, तो थोड़ा पेनफुल होता है कंपेयर टू दी नीडल ऑफ दी पेन। तो ये एडवांटेज है, वायल से बेहतर पेन क्यों है, थोड़ा डिफरेंस है कॉस्ट में। दूसरा जो पूर्वी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया कि जो नए इंसुलिन्स है विच आर कॉल्ड एज एनालॉग इंसुलिन्स, उनमें और इन पुराने इंसुलिन्स में बहुत फर्क है। जो नए इंसुलिन्स है वो ज़्यादातर अब केवल पेन के रूप में ही उपलब्ध है, पेन या कार्ट्रेज में, बहुत कम है जो वायल में आते हैं। एनालॉग इंसुलिन्स जो है दे आर मोर फिजियोलॉजिकल, सो दे आर मोर क्लोज टू द काइंड ऑफ रिलीज ऑफ इंसुलिन दैट हैपन्स इन योर बॉडी। सो रेगुलर इंसुलिन का जो रिलीज होता है बॉडी में उससे बहुत अच्छी या बहुत ज़्यादा फास्ट होता है फास्ट एक्टिंग एनालॉग्स का। जैसे कि आप जानते हैं जो पुराने इंसुलिन है उनको खाने से आधा घंटा पहले लेने की सलाह दी जाती थी ताकि वो उससे मैच कर पाए, लेकिन अब जो इंसुलिन आए उनको आप इमीडिएटली खाने के पहले या इमीडिएटली खाने के बाद भी ले सकते हैं, बिकॉज दे मैच विद द फिजियोलॉजिकल रिलीज ऑफ इंसुलिन इन योर बॉडी। द लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन पहले जो हम यूज करते आए हैं वो इंटरमीडिएट एक्टिंग थे, यानी वो 12 घंटे मैक्सिमम काम कर सकते थे, इसलिए आपको दिन में दो बार लेना पड़ता था लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन को भी। लेकिन अब जो लॉन्ग एक्टिंग और अल्ट्रा लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन आया है, जो लॉन्ग एक्टिंग थे फर्स्ट जनरेशन वो 16 से 18 घंटे 20 घंटे तक काम कर सकते थे, और अब जो इंसुलिन आए वो 24 आवर्स टू 48 आवर्स तक काम करते हैं। इस वजह से इनमें जो प्रोफाइल होता है इंसुलिन का, बेसल कवरेज का, वो बहुत ही अच्छा होता है एंड इट इज वेरी क्लोज टू दी नेचुरल फिजियोलॉजिकल इंसुलिन इन द बॉडी। So definitely the newer insulins are better, little costlier than the conventional ones, but if you can afford it, then you should definitely go for the newer insulins. Ab hum kyunki time bahut kam bacha hai, so I think we'll straight move to the insulin injection technique, which was the topic that was given to us. So in the technique part, I think we'll start with the pains first, because pains are now used more often, jyada log pains use karte hain. To jaisa maine pehle bataya ki aapko pain mein cartridge change karna bahut aasan hai, is tarike se aap cartridge रिफिल कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद में
सेकंड पार्ट होता है निडल लगाना. निडल आपको आइडियली हर बार चेंज करनी चाहिए जो कंपनी कहती है, क्योंकि इसके बार बार यूज के बाद में ये निडल हर बार थोड़ी ब्लंट होती जाती है और इसके जो बीच वाला छेद होता है उसमें कुछ जमता जाता है, तो इस वजह से स्किन के टिश्यू या फिर कई चीजें, तो इसलिए आपको आइडियली इसको हर बार चेंज करनी चाहिए. बट वो थोड़ा महंगा हो सकता है, इसलिए हम लोग भी अक्सर पेशेंट से कहते हैं कि आप एक निडल को 5-6 इंसुलिन इंजेक्शन तक यूज कर सकते हैं, उसके बाद में उसको डेफिनेटली चेंज करिए. यदि ये निडल टेढ़ी हो जाती है या पेनफुल होती है या ब्लीडिंग होता है इस वजह से, तो आपको थोड़ा जल्दी चेंज कर देना चाहिए. तो ये निडल के बारे में हुआ. इसके बाद में इंसुलिन लेने की जो साइट्स है इंजेक्शन की, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. आप इंसुलिन इंजेक्शन अपने स्टमक पर, एब्डोमेन पर, नाभि से 3-4 उंगल बाहर पूरे एब्डोमेन पर आप कहीं भी लगा सकते हैं. थाइस पर, जो थाइस का आउटर पार्ट है, आउटर एस्पेक्ट है, उस पर लगा सकते हैं. और आर्म्स पर भी आप बाहर की तरफ लगा सकते हैं. एक बहुत जरूरी चीज जो हम हर बार एम्फसाइज करते हैं लेकिन फिर भी मिस्टेक होती है, इंसुलिन साइट का रोटेशन बहुत जरूरी है. जो लोग बहुत लंबे समय तक इंसुलिन लगाते हैं उन्हें आदत हो जाती है कि वो इंसुलिन को एक ही जगह लगाते रहते हैं. एक ही जगह लगाने की वजह से उस जगह की स्किन मोटी हो जाती है, जिसे हम लाइपो हाइपरट्रॉफी कहते हैं. लाइपो हाइपरट्रॉफी होने के कारण वहां पर लगाया हुआ इंजेक्शन थोड़ा कम पेनफुल होता है या पेनलेस होता है और पेशेंट उसे प्रीफर करते हैं, तो बार बार वहीं लगाते रहते हैं, लेकिन वहां लगाया हुआ इंजेक्शन प्रॉपरली काम नहीं करता. आप लगाएंगे 20 मिनट और इफेक्ट शायद 10 ही आएगा, इसलिए साइट रोटेशन बहुत जरूरी है. ये समझाने के बाद मैं हर बार जब दोबारा पूछता हूँ कि आप रोटेट करते हैं, तो कहते हैं हाँ रोटेट करते हैं, एक बार मैं यहाँ लगाता हूँ एक बार यहाँ लगाता हूँ, लेकिन वो जगह सेम, दो ही पॉइंट होते हैं. सो दो पॉइंट को रोटेट करने से फायदा नहीं है. यू हैव टू कीप रोटेटिंग दी एग्जैक्ट पॉइंट्स ऑफ इंसुलिन. और उसके लिए कई तरह के टूल्स भी आते हैं, जैसे ये एक टूल है, इसको आप अपने पेट पर लगा सकते हैं और यू कैन कीप रोटेटिंग ऑन डे 1, डे 2, डे 3, अलग अलग पॉइंट्स पर इंसुलिन लगता रहे. डे वाइज इसको यूज कर सकते हैं. थाइस पर यूज करने के लिए इस तरह के आते हैं, इनको आप यूज कर सकते हैं. सो दैट यू डोंट फॉरगेट एंड यू डोंट keep on using the same point repeatedly. So that is a very important thing that we must remember. Thirdly, जब आप insulin injection लेने जाते हैं तो ये ensure करें कि ये immediately freeze से बाहर आते ही बहुत ठंडा ना हो. थोड़ा इसको 5-10 सेकंड, 20 सेकंड बाहर रखें ताकि इसका temperature normalize हो जाए, तो painful नहीं होगा. अगर आपका insulin जो है वो कोई cloudy insulin है, यानी दूध जैसा है, तो इसको एक बार mix करना जरूरी है. Mix करने के लिए इसको बहुत vigorously shake नहीं करना है, वरना वो खराब हो जाता है. तो इसको आप या तो अपने पाम में रखकर इस तरीके से 10-12 बार मिक्स करिए, या इस तरीके से मिक्स करिए और ये देख लीजिए कि ये सॉल्यूशन जो है वो प्रॉपरली मिक्स हो गया है, कुछ चीजें एक जगह बैठी नहीं है, ये आपको इंश्योर करना चाहिए. उसके बाद में आप देखिए कि इसमें कोई एयर बबल्स नहीं है. कई बार ऐसा होता है कि कार्ट्रिज में या वायल में एयर बबल्स आ जाती है. यदि एयर बबल्स है तो आपको उसे निकालना चाहिए, कार्ट्रिज में, नॉट इन द वायल्स. कार्ट्रिज में ऐसा होता है, अगर आपके कोई एयर बबल्स दिखा है तो आप उसको टैप करके बबल्स को ऊपर तक लाइए और 2-3 यूनिट पुश करिए, तो वो एयर बाहर निकल जाएगी. सो दैट यू आर नॉट इंजेक्टिंग द एयर, यू आर एक्चुअली इंजेक्टिंग द इंसुलिन. दिस हैज टू बी राकेश, क्या हम सॉरी टू इंटरवीन बट इफ यू कैन क्लैरिफाई एट दिस पॉइंट, क्या हम जो यूज में होती है कार्ट्रिज और पेन, क्या हम उसे, हमें फ्रिज में ही रखना जरूरी है, क्या हम उसे बाहर रख सकते हैं? या एक्चुअली फ्रिज में ही रखना जरूरी नहीं है. इन द वेस्टर्न कंट्री दे से दैट यू कीप इट इन द रूम टेम्परेचर, बट वहाँ रूम टेम्परेचर 25 डिग्री तक जाता है मैक्सिमम. हमारे यहाँ पर जयपुर में 47 चला गया है. सो इन समर्स स्पेसिफिकली यू बेटर कीप इट इन द फ्रीजर, रेफ्रिजरेटर. बट अदरवाइज विंटर्स में जब आपका टेम्परेचर 17-18 डिग्री है, 20 डिग्री तक है, तब तक आप उसको बाहर भी रखें तो दिक्कत नहीं है. उस पर डायरेक्ट धूप ना गिरे, ये आपको ध्यान रखना है. और कोई ऐसे इक्विपमेंट्स जो गर्म होते हैं, जैसे टीवी है या माइक्रोवेव है या फ्रीजर है, ऐसी चीजें जो गर्म होती है वहां पर आप रखेंगे तो वो खराब हो जाएगा. So you just make sure that इस पर डायरेक्ट सनलाइट ना गिरे और इस पर टेम्परेचर एटलीस्ट 30 से ऊपर टेम्परेचर कभी इस पर एक्सपोज ना हो, ये हमको ध्यान रखना है. अच्छा, इसके बाद फ्रिज में भी फ्रिज में भी आप जब रखेंगे तो फ्रिज के दरवाजे में ही रखना है, फ्रीजर ट्रे में या फ्रीजर में बिल्कुल नहीं रखना है. और ऐसी जगह भी नहीं रखना है कि दूसरे लोग उसे लेके यूज कर सके या उसके साथ कुछ मिसहैंडलिंग हो जाए. तो फ्रिज का डोर या दरवाजा, दरवाजे में जो वो जो एक ट्रे होती है उसी में रखना बहुत सेफ है और टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है उधर. राइट,
इसके बाद में अपने पास समय बहुत कम बचा है, सो आपका जो साइट प्रिपरेशन, जो आपने साइट चूज कर लिया, उस साइट को आइडियली आप एक कोई अल्कोहल स्वैप लेकर के एक बार उसको साफ कर लीजिए, सो दैट वहाँ पे कोई इन्फेक्शन की संभावना ना रहे। यदि आप पेन यूज कर रहे हैं तो एयर बबल निकालने के बाद में आप अपने डोज तक इसको रोटेट करिए, रोटेट करने के बाद में ये कैप निकाल लीजिए, और यदि आप पेन यूज कर रहे हैं तो आप इसको विदाउट स्किन फोल्ड पकड़े भी इंजेक्ट कर सकते हैं, चाहे आप एब्डोमेन पे करें या थाई पे करें। स्टेबिलाइज करने के लिए अपनी स्किन को आप पकड़ सकते हैं उंगलियों के अंदर में और उसके बाद में इसको इंजेक्ट कर दीजिए। लेकिन यदि आप पेन्स के बजाय सिरिंज यूज कर रहे हैं तो आपको आर्म पर यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको अपनी स्किन को फिंगर्स में पकड़ करके इसे यूज करना है। बहुत दुबले पतले लोग होते हैं, उनकी स्किन छोटी बहुत पतली होती है, उस केस में ये 6 mm की निडल है तो ये कई बार इंट्रामस्कुलर जा सकती है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं, लेकिन फिर भी इट इज बेटर दैट व्हेन यू आर यूजिंग सिरिंज यू बेटर टेक द स्किन पिंच विथ योर बोथ फिंगर्स और उसके बाद इसको यूज करें। इसके अलावा इम्पोर्टेंट चीज है कि आप अपना जो डोज लगा रहे हैं उस डोज को रिकॉर्ड करें एक कागज के ऊपर। आप एक शुगर का चार्ट मेंटेन कर सकते हैं, जैसे इस तरह का चार्ट होता है, जिसको आप रेगुलरली मेंटेन करें कि आपने आज खाने से पहले इतना डोज लगाया, या फिर डिनर में इतना डोज लगाया, या सोते समय इतना डोज लगाया। कुछ चार्ट रेडीमेड भी आते हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं। इसका फायदा यह है कि जो एल्डरली लोग होते हैं वो कई बार भूल जाते हैं कि मैंने डोज लगाया या है, कितना लगाया है, तो एटलीस्ट व्हेन दे हैव अ डायरी दे विल रिमेंबर इट। एंड सेकंडली व्हेन यू गो टू द डॉक्टर ही विल बी एबल टू रिव्यू इट कि आपने कितना डोज लगाया था, उससे आपकी शुगर में क्या चेंजेस आए हैं। ये चीजें ध्यान रखनी है। अब समय कम है, इससे ब्रीफली मैं बताऊंगा, देयर इज अ डिफरेंस व्हेन यू आर यूजिंग अ वायल एंड अ सिरिंज। सो यदि आप वायल यूज करते हैं और सिरिंज यूज कर सकते हैं, तो सबसे पहली बात दोबारा बोल रहा हूँ कि 40U में यही यूज करनी है सिरिंज, पिंक कलर वाली, और 100U में ब्लैक ही यूज करनी है। इसके बाद में सिरिंज जो आपका वायल है, इस वायल को भी यूज करते समय आपको अल्कोहल स्वैप से साफ करना चाहिए इस एरिया को जो यहाँ पे टिप है इसका। जितना आपको इंसुलिन लेना है उतनी एयर आपको पहले सिरिंज में लेनी चाहिए। यदि आप 10 मिनट लेना चाहते हो तो रफली 10 मिनट आप इसमें एयर लीजिए पहले। एयर लेने के बाद में उस एयर को इस वायल में इंजेक्ट करिए। वायल में एक सेंटर जगह जो रहती है वो थोड़ी सी इजी रहती है प्रिंट करने के, पेनिट्रेट करने के लिए, रिल के लिए, तो वहां जाकर के इसमें आप एयर डाल दीजिए। एयर डालने के बाद में फिर आप इक्वल अमाउंट ऑफ इंसुलिन इसमें दे सकते हैं इस तरीके से। और इसके बाद में रेस्ट ऑफ द प्रोसीजर सेम है। यदि इसमें एयर इसमें नहीं रहेगी, उसके बाद में आपको स्किन पिंच करना है, स्वैप से साफ करना है स्किन को, और इंजेक्ट करना है इंसुलिन को। दोनों में, चाहे नीडल सिरिंज हो या पेन हो, इंजेक्ट करने के बाद में जब आपका इंसुलिन चला जाता है उसके बाद में आप 10 सेकंड तक वहीं रुके रहिए, ताकि जो लास्ट ड्रॉप है वो भी इंसुलिन का चला जाए और देन आप उसको निकाल लीजिए। तो ये ध्यान रखना है और रेगुलरली साइट्स को चेंज करना है। यदि आप वायल यूज कर रहे हैं तो सिमिलर टू दी कार्ट्रिजेस, यदि ये क्लाउडी इंसुलिन है तो इसको आप पहले मिक्स कर लीजिए। पहले कई पेशेंट्स स्प्लिट मिक्स इंसुलिन यूज करते थे, जो आजकल ज्यादा कॉमन नहीं है, जिसमें एक रेगुलर इंसुलिन और एक एनपीएच इंसुलिन दोनों को मिक्स किया जाता था। तो उसमें उस केस में बहुत कम पेशेंट्स है, लेकिन यदि आप वो करते हैं तो एक चीज ध्यान रखना है कि पहले इंसुलिन जो आपकी सिरिंज में आएगा वो हमेशा रेगुलर इंसुलिन होना चाहिए, उसके बाद में एनपीएच इंसुलिन होना चाहिए। क्योंकि यदि आपने एनपीएच पहले लेकर के फिर रेगुलर में डाला तो वो एनपीएच रेगुलर को भी एनपीएच बना देता है, इसलिए वो मिस्टेक नहीं करनी है। इसको याद रखने का एक सिंपल तरीका जो मैं पेशेंट्स को पहले कहा करता था, जब हम चाय बनाते हैं तो चाय में पहले दूध के पहले पानी डालते हैं, पहले हम पानी उबालते हैं उसके बाद उसमें दूध डालते हैं, तो इसलिए पानी वाला इंसुलिन पहले लेना है, यानी रेगुलर पहले लेना है और दूध वाला बाद में लेना है। सो दैट इज अ सिंपल थिंग, सिंपल वे यू कैन रिमेंबर इफ यू आर यूजिंग अ स्प्लिट मिक्स इंसुलिन। It is not commonly used now, so I think it is not very much relevant to most of the other people. So I think, Purvi, we tried to cover most of the things in the half an hour time, but still, Dr. Faraz and Dr. Purvi, if you want to add something, maybe we can discuss that further. Just 1 minute, I think, if you can just add something on hypoglycemia, because we are talking about insulin, we cannot end it. So just 1 minute on hypoglycemia, agar insulin lene ke baad, what are the symptoms and what they should do? Yeah. So, well, Dr. Faraz, it's the most important thing in the management of diabetes. And I think we should talk about hypoglycemia in each and every talk we have. Hypoglycemia means the blood sugar levels go down to below critical limit. If that happens, yadi aapki sugar levels normal se kam ho jati hai, to shuruati avastha mein adhiktar logon ko lakshan aate hai.
जैसे कि तेज भूख लगना, पसीना आना, घबराहट होना या बेचैनी लगना, लेकिन ये लक्षण आना जरूरी नहीं है। कई लोग जिन्हें हाइपोग्लाइसिमिया अनअवेयरनेस होता है उनके अंदर ये लक्षण भी नहीं आते हैं, उनको तो रेगुलरली शुगर मॉनिटरिंग करनी चाहिए। लेकिन एक बात जो हर आदमी को पता होनी चाहिए, चाहे आप डायबिटिक है नहीं है, आपके घर में डायबिटिक है या नहीं है, कोई भी व्यक्ति जो डायबिटिक है, यदि आपको अनकॉन्शियस दिखता है या उसका बिहेवियर चेंज लगता है या आपको लगता है कि अनकॉन्शियस होने वाला है, तो प्रिज्यूम इट टू बी हाइपोग्लाइसिमिया। इमीडिएटली गिव हिम समथिंग टू ईट, यदि वो खा सकता है तो टॉफी दे दीजिए, और यदि पेशेंट अनकॉन्शियस है तो ऐसी स्थिति में एक ग्लूकोज पाउडर का पेस्ट बनाकर उसके मुंह में लगा दीजिए। दिस सिंपल थिंग कैन बी लाइफ सेविंग इन मेनी केसेस। गलती ये होती है कि जैसे ही ऐसा कुछ होता है तो लोग घबरा जाते हैं और वो तुरंत अस्पताल भागते हैं। अस्पताल में पहुंचने का जो समय है आधा पौन घंटा, उतनी देर में बहुत सारा हाइपोग्लाइसेमिक डैमेज हो जाता है ब्रेन को, विच माइट बी समटाइम्स इरिवर्सिबल। इसलिए द की पॉइंट डॉक्टर फराज दैट यू आस्क्ड एंड आई एम थैंकफुल टू यू फॉर दैट, एनीबडी हु इज अ डायबिटिक पेशेंट, इफ यू फाइंड हिम गेटिंग अनकॉन्शियस और अल्टर्ड कॉन्शियसनेस, इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर इट इज हाइपोग्लाइसिमिया और नॉट, वेदर यू कैन चेक द शुगर्स और नॉट, प्रिज्यूम इट टू बी हाइपोग्लाइसिमिया, गिव हिम समथिंग टू ईट और गिव हिम सम ग्लूकोज एंड प्रोबब्ली यू कैन सेव द लाइफ। Fantastic. So just with that, Dr. Rakesh, just to, you know, to give that gist of today's episode, why is it really important to follow the correct insulin injection technique? Yeah, so, you know, we started with that Purvi in the beginning itself. And again, better to reemphasize it. Any single mistake, as I said earlier, that insulin is just simple mathematics. If you do anything wrong, if you give a wrong input, you are absolutely wrong in terms of doctor's advice. And ek choti si galti, 40U ka 100U ya R ke bajaye N ya N ke bajaye kuch aur laga lena, that can be very dangerous for a patient. So isliye insulin injection mushkil nahi hai, lekin use bahut lightly na le, bahut aasan hai samajhna. Isliye main hamesha samjhata hu ki patient ye khud kare, he should not depend on anybody else, because jo dusra hota hai wo change hota rehta hai and they may not be, you know, that aware, but a person who is using insulin, he can learn this very easily, even if he is not very much educated. Bahut aasan hai samajhna, apne doctor se samay nikal kar ye samjhiye, aur if you use the insulin properly, I'm sure you will enjoy it and you will not feel that injection is a burden for you. Wonderful. Dr. Faraz, you want to add anything? Yeah, so let me first thank Dr. Rakesh for bringing out more practical points. मैं कहूँगा बहुत ही बारीकियों से आपने जो बात की है, day to day, daily wise हम ये patients में देखते हैं कि ये complications आते हैं, ये problems होते हैं, and thank you very much for answering that hypoglycemia question जो कि बहुत जरूरी है. So without taking much of time, over to you, Purvi. I just want to thank both of you for, you know, doing this fantastic and important aspect of insulin therapy. So the bottom line is that patients should not fear insulin therapy. Just be aware that correct insulin injection technique se bahut change ho sakta hai aur uska outcome bahut acha ho sakta hai. To aap आपका नज़रिया थोड़ा बदलिए इंसुलिन थेरेपी के लिए. बहुत सिंपल है, 5 से 6 साल के बच्चे भी खुद ले सकते हैं इंसुलिन, इतना सिंपल हो गया है अब. और आज डॉक्टर राकेश ने ये सवाल जवाब द्वारा हमें बहुत ही आसानी से आसान तरीके बताए हैं कि हम याद रखें, छोटी छोटी चीज़ें बहुत मायने रखती हैं इंसुलिन इंजेक्शन में, और उसी के वजह से हमें अच्छा परिणाम भी मिलता है. So with that, I thank you very much for this outstanding, you know, episode on this very important topic. And thank you, Dr. Faraz, for being there to moderate and to host the show. So thank you again. Thank you to Purvi as well. Thank you. Good night. Good night. Good night.